चिल्ड्रन, ये मैंने पेपर लिए हैं जिसमें मैरिज कार्ड भी है, डिफरेंट कलर के पेपर हैं। इनमें से किसी भी एक कलर का हमें एक बर्ड बनाना है। आप इसमें कैलेंडर भी यूज कर सकते हैं। तो ये हम लेंगे एक पेपर जिससे हम बर्ड बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए हमें सबसे पहले 2 सर्किल ड्रॉ करेंगे। ये हमारे 2 सर्किल ड्रॉ कर लिए हमने। अब इसमें स्मॉल एक सर्किल ड्रॉ करेंगे। किसी भी बॉटल कैप से 1.5 इंच बड़ा होना चाहिए। आप ये बड़े वाले सर्किल सीडी के साइज का भी ड्रॉ कर सकते हैं। मेरे पास तो बाउल था, मैंने बाउल से बना रही हूँ। आप सीडी भी यूज कर सकते हैं। ये हमारे 2 सर्किल कंप्लीट तैयार हो गए। इनको अब हाफ फोल्ड कर लेंगे। वन सर्किल, दूसरा सर्किल हमने जो लिया है उसमें इस तरह से कर्व ड्रॉ कर लेंगे और अब इसको इसी तरह से कटिंग कर लेंगे। ये हमारी बर्ड के विंग्स तैयार हो रहे हैं। ये देखिए, ये हमारे विंग्स जो तैयार किए हैं, इसमें हम कटिंग करेंगे। ये देखिए, हमारे विंग्स कंप्लीट तैयार हो गए। अब हमें इनको इस तरह से विंग्स इसमें पेस्ट कर देंगे। चिल्ड्रन, ये अब हम बर्ड का हेड, इसके लिए सर्किल की कटिंग कर रहे हैं। ये देखिए, हमारा सर्किल कंप्लीट तैयार हो गया, जिसे हम हेड में इस तरह से लगाएंगे। अब इसके बाद हम इसमें टेल हमने इस तरह से ड्रॉ कर लिए है। ठीक है। अब जैसा मैं कटिंग कर रही हूँ, इसी तरह से आप अपनी एल्डर, मम्मा या किसी से भी आप इसे कटिंग करा लेंगे। ये हमारी बर्ड की जो टेल है, इसको हमने
इस तरह से डबल कटिंग की है। अब इसमें हम फिर से छोटा छोटा चिल्ड्रन, ये हमने बर्ड का सर्किल जो सबसे पहला वाला सर्किल कटिंग किया था, इसके ऊपर विंग हमने लगाने के लिए इस तरह से ये हमारे 2 पार्ट हो गए। अब हमारा ये सर्किल भी कट हो गया। ये सर्किल से हम इसका हेड बनाएंगे, बर्ड का हेड। अभी देखिए हम किस तरह से पेस्ट करते हैं। और ये हमारी है टेल। टेल को हम पेंसिल से थोड़ा सा राउंड कर लेंगे। अब इसी तरह से अब इनको इस तरह से देख रहे हैं ना आप लोग, इस तरह से कर लेंगे। अब इसको हम पेस्ट करना स्टार्ट कर रहे हैं, ये आप ध्यान से देखिए। ये देखिए हमारे विंग इसमें पेस्ट हो गए। अब विंग पेस्ट करने के बाद इसमें हम ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा कट करेंगे। वन साइड हमारी टेल इसमें पेस्ट की जाएगी और वन साइड सर्किल में ये देखिए बर्ड की टेल हमने पेस्ट कर दी। अब इसी तरह ये देखिए बर्ड का हेड मैं इसमें पेस्ट कर दूँगी। चिल्ड्रन, ये देखिए हमारी बर्ड का लुक आ रहा है। अब इसमें हम खड़ा करने के लिए इसमें एक स्टैंड और बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से इसको इसमें पेस्ट करेंगे।
चिल्ड्रन, ये मैंने बर्ड की बीज कट कर लिए। इसे हम वन साइड और सेकंड साइड दो जगह पेस्ट कर लेंगे। ये मैंने आँखें इसकी कट कर ली हैं और ये मैं इसमें इस तरह से लगाने जा रही हूँ। आप फेविकोल से पेस्ट कर लीजिए। ये आप मम्मी से कटिंग करा के भी बना सकते हैं या मम्मी की बिंदी भी इसमें पेस्ट कर सकते हैं। अब हम इसमें बीज पेस्ट करेंगे। चिल्ड्रन, बर्ड की बीज पेस्ट हो गई है। ये देखिए दोनों तरफ से बर्ड सेम एक जैसी दिख रही है और कितनी सुंदर लग रही है ये। अब आप भी इसे घर में बनाइए और मुझे दिखाइए।